से होंडा एक्टिवा आपको दिखा रहा हूँ। 4G गाड़ी है। ये गाड़ी में आपको प्रॉब्लम क्या है कि गाड़ी को जो सेल मारते हैं तो साउंड बहुत ज़्यादा आता है। अभी सेल मार के उसको दिखा दे रहा हूँ मैं। ये सेल को आवाज़ आपको सुनाई दी। अब इसके अंदर एक साउंड और सुनाई दे रहा है। जैसे आप एक्सीलरेटर दोगे इसके अंदर एक आवाज़ आता है चिक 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 करके। वापस इसको गाड़ी को बंद कर रहे हैं। वापस इसको स्टार्ट करके आपको दिखा रहा हूँ मैं। ये देखिए अभी चिन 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 आवाज़ आ रहा है, साउंड आ रहा है, सुन रहा हूँ आप। अभी इसका जो प्रॉब्लम है, इसका जो केरिंग होता है वो केरिंग बेंड हुआ है, इसलिए साउंड आता है इसमें। अभी इसको सीधा तो मैंने और भी वीडियो बनाया हूँ मैंने, और इसको अभी सीधा कैसे करोगे तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अभी देखो इसमें चिक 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 आवाज़ आता होगा, इसमें साउंड आता है वो। ऐसे अगर साउंड आता है तो इसका जो बेंडिस होता है या गियर होता है, अगर वो सीधा नहीं होगा तो गियर या बेंडिस ख़राब हो जाता है। तो इसको ओपन करने के लिए एक और एक 2 और एक 3 बोल्ट इधर आता है। देखिए एक यहाँ रहता है, तो तीनों बोल्ट इसको ओपन करना पड़ता है। तीनों बोल्ट ओपन करेंगे तो इसको जो कवर होता है ऊपर का, जो डिग्गी है जिसे बोला जाता है, तो उसको ओपन करना पड़ता है। फिर जाके क्लच कवर जो होता है वो ओपन करना पड़ेगा। ये देखिए एक यहाँ एक इधर बोल्ट आता है। किसी में भी इसमें 13 नंबर लगा हुआ था, इसमें 12 नंबर का स्पार्क पाना, जैसे पाना आप लगा सकते हो। और आगे के लिए आपको टी पाना रहेगा तभी आप खुलेगा, ओपन होगा। अब इसको हमने इसको ऊपर कर दिया। ऊपर करने के बाद अब ये जो कवर होता है, अभी देखिए डिग्गी ओपन हो चुका हुआ है, ऊपर हो चुका है, इसलिए इसको ओपन किए कि यहाँ से हमको से फटका मारना पड़ता है। अब इसको 8 नंबर का जो टी पाना होता है, 8 नंबर के टी पाना से यहाँ से जो बोल्ट होता है सब खोलना पड़ता है, फिर ये कवर बाहर आता है। ये देखिए जितना क्लच कवर का बोल्ट होता है इसको ओपन हो चुका हुआ है। अब आपको यहाँ से जो टच होता है वो दिखाने जा रहा हूँ मैं। अभी जो सेल मारने से आवाज़ आता है या सेल मारने के बाद भी जो आवाज़ होता है, उसके अंदर जो दाता, अगर आपका गाड़ी का समझ लो ये बेंट रहेगा केरिंग, तो ये जो होता है दाता गियर ख़राब हो जाता है। अभी जो साउंड आ रहा था तो इधर एक अंदर एक बेंडी से आता है, गियर लगा हुआ रहता है छोटा से, आपको वो भी दिखा दे रहा हूँ। गियर इसको हम लोग बेंडिस बोलते हैं। यहाँ से जो लगा हुआ है देखिए गियर दिख रहा हूँ आपको छोटा, तो इसमें ये देखिए, इसमें आपको दिख रहा होगा इधर आपको, देखो ये देखिए अभी इधर आवाज़ आ रहा है। अभी इसको ये देखिए इस तरफ देखिए आवाज़ नहीं आ रहा होगा, देखिए ये देखिए ज़रा भी आवाज़ नहीं है इधर। अब इसको मैं ये देखिए आपको दिख रहा हूँ बराबर, देखिए अभी इधर आवाज़ नहीं आ रहा। अब इसको मैं थोड़ा और घुमाता हूँ, ये देखिए साउंड आ रहा है। अभी इसको थोड़ा ताकत से घुमाना पड़ता, नहीं घूम रहा है तो इसको थोड़ा पाना ले घुमाता हूँ मैं। थोड़ा हार्ड है, ये देखिए अभी इधर क्यों कर रहा है, क्योंकि ए साइड में जो एक केरिंग होता है, ये देखिए जो इसका जो इधर का नट है, अब इसमें मैं थोड़ा से रख के इसको फटका मारता हूँ, जैसे हथौड़ी से मारना पड़ता है। ज़्यादा ताकत से मारोगे तो हो सकता है ज़्यादा बेंड हो जाए, तो आपके अंदाज से आपके तरीके से इसको यूज़ करना चाहिए। अभी इसको मैं मारता हूँ मैं, फिर को आपको दिखाता हूँ कितना भी मैंने इसको सीधा कर चुका हूँ मैं। और सीधा होगा तो इसमें जो होता है बेंडिस में, इसमें टच नहीं होगा, नहीं तो अगर सीधा नहीं रहेगा तो इसमें टच होगा, तो बाद में क्या होता है गियर भी ख़राब हो जाता है और ये बेंडिस भी ख़राब हो जाता है, कट के इसका जो वार्सर होता है सब कभी कभी बाहर आ जाता है। तो अभी इसको सीधा करने जा रहा हूँ मैं। देखिए अभी इसको मैंने फटका मार के जैसे हथौड़ी से मार के किया हूँ। अब इसको गाड़ी को आपको मैं सेल्फ पे स्टार्ट करके दिखाता हूँ मैं। अब इसका जो पहले साउंड आ रहा था, अभी इसको अगर स्टार्ट करना है तो आपको ऐसे नहीं स्टार्ट करना है। इसको क्या करना पड़ता है, इसको ताकत से आपको अगर पकड़ना है तो ताकत से पकड़ो,
नहीं तो आपको क्लच कवर करके लगाना चाहिए। ऐसे आपको रिक्स, अगर आपको एरिया मालूम है, आपको तरीका मालूम है, तभी आप इस चीज़ काम करना, नहीं तो काम मत करना। हो सकता है आपने किया, कभी आपको इधर कभी आपका हाथ जाएगा तो हाथ भी कट जाएगा। तो जिससे तरीका मैं बता रहा हूँ, आपका अगर आता रहेगा तभी करना, इसलिए रिपीट कर रहा हूँ मैं घड़ी घड़ी। अभी देखो गाड़ी को सेल्फ मारने, इसको ताकत से हम लोग इसे पकड़ते हैं। अब ये देखिए गाड़ी स्टार्ट हो गया हुआ है। अभी इसमें जगह से जो पहले साउंड आ रहा था, फिर अभी आवाज़ देखो नहीं आ रहा। कि मैं आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ। ये देखिए ऐसे अभी आवाज़ नहीं आ रहा, आवाज़ बंद के दिखा दे रहा। ऐसे आप करना मत। अभी आवाज़ बंद कर दे रहा हूँ, वापस एक बार आपको स्टार्ट करके दिखा दे रहा हूँ मैं इसे। ये देखिए, तो इधर आप कैसे है, आप पकड़ोगे ताकत से तभी सही है, नहीं तो आपके हाथ भी कट सकता है। वापस रिपीट कर रहा हूँ मैं। अभी पहले ऐसी आवाज़ आता था, अभी आवाज़ मैं कर रहा हूँ। अभी इसका जो प्रॉब्लम है 100% प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। जो करेंगे आपको दिख रहा होगा, इधर जो नट है वो पहले बेंड था, इसलिए जो ये नट दिख रहा होगा ये थोड़ा से बेंड हो जाता है। एक केरिंग का आता है, केरिंग का नट होता है। अगर बेंड हो जाता है, जैसे टेढ़ा हो जाता है, तो इसमें से और जो अपना बेंडिस है उसमें प्रॉब्लम देता है, आपस में टच होता है, इसलिए इसमें आवाज़ आता है। अभी इसमें मैंने टेम्पर वाले 2 बोल्ट लगाया हूँ मैं। अभी इसको वापस स्टार्ट करके आपको दिखा दे रहा हूँ मैं। इसका साउंड सुनिए, इसका पहले का साउंड आपको फर्क दिख रहा होगा। अभी इसमें जो छिन छिन आवाज़ आता था, जैसे छिन छिन में बजता था, अभी देखिए नहीं बज रहा ज़रा से भी। इसका जो प्रॉब्लम था केरिंग बेंड था, इसलिए इसका आपस में गियर आप टच हो रहा था। उसका गियर का जो होता है बेंडेज का जो पतरा होता है, जो वार्सल लगा हुआ रहता है, वो टच होता था, तो इसलिए आवाज़ आता था। अभी वो सीधा हो चुका हुआ, तो आवाज़ गाड़ी के अंदर नहीं आ रहा। हम बगैर इंजन खोले इसको केरिंग को सीधा करते। आप लोग भी बहुत ईजी से सीधा कर सकते हो। सीधा करने का जो तरीका होता है वो आप अच्छे से यूज़ करोगे तो 100% जो होता है केरिंग सीधा हो जाता है। अगर आपका केरिंग जैसे फर्स्ट सेकंड थर्ड बार हुआ रहेगा तो बराबर जीस हो जाता है। ज़्यादा बार अगर हुआ रहेगा तो आपको केरिंग को चेंज करना पड़ेगा। आप लोखंड पे घड़ी अगर मारोगे हथौड़ी तो उसका क्या होता है, टेम्पर लो हो जाता है। टेम्पर लो मतलब कैसे, लोखंड थोड़ा मुलायम हो जाता है, तो इसलिए वो घड़ी केरिंग बेंड होता है।